नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रेजेंट बिहार न्यूज। जिला परिषद उम्मीदवार द्वारा कराया गया जल सड़कों का मरम्मत। मोतीपुर जिला परिषद क्षेत्र संख्या 4 के भावी जिला परिषद उम्मीदवार सह पूर्व जिला परिषद गंगा सिंह के बहू प्रतिभा प्रिया द्वारा जिला परिषद क्षेत्र के महमूदपुर महामादा पंचायत के वार्ड नंबर 14 और 13 में सड़क पर ईंट का बिछाव और पंचायत के ही श्रीवास्तव चौक वार्ड नंबर 3 पर जल जमाव की समस्या का निराकरण ईंट बिछाकर किया गया। क्षेत्र के कोरीवा पंचायत के सिसवा वार्ड नंबर 10 के मस्जिद जाने वाली सड़क एवं मठ से पश्चिमी जाने वाली सड़क पर भी ईंट का बिछाव कराया गया। इन सभी जगहों पर जल जमाव के कारण आए दिन दुर्घटना होती थी। प्रतिभा प्रिया के इस कार्य को स्थानीय ग्रामीणों ने सराहनीय कदम बताया। देखिए, पिछले 5 सालों में जब तक वो थे तब तक तो ठीक था, लेकिन पिछले 5 सालों में यहाँ का कोई विकास नहीं हुआ। जल जमाव से लेके बिजली पानी हर तरफ से मतलब दिक्कत रहा है। लेकिन जब इस बार हमारे प्रत्याशी प्रतिभा प्रिया आई है, तब से लोगों का तकलीफ सुनी, लोग गया मिला, उनसे पूछा, वो जनता के बीच आई। एक गांव नहीं, 2 गांव नहीं, पूरे प्रखंड में पहले काम करो, पहले काम, तब पहले विकास करो, उसके बाद वोट। और इससे पहले जितने भी कैंडिडेट होते थे तो वोट मांगने के लिए आते थे, उनसे समस्या कहा जाता था, वो वादा करते थे लेकिन पूरा नहीं करते थे। कहाँ पर काम हुए इनके द्वारा हुआ है? सिसवा में हुआ है, बखरी में हुआ है। नंबर वार्ड में? 10 नंबर में। यहाँ पे 14 नंबर में 10 नंबर है ना। आप 14 नंबर वार्ड में का स्थायी निवासी भी है। और क्या कहना है आपका, जनता से क्या आपका निवेदन है? हमको जनता से यही निवेदन है, जो पहले इस्तेमाल करे फिर विश्वास करे। यदि हम आपके वादे पर खरा नहीं उतरते हैं तो आप हमको सपोर्ट न करें, लेकिन यदि हमने काम किया है तो हमको सपोर्ट जरूर करें। परिचय बताया जाए। उमेश कुमार सिंह, सिसवा। इस वक्त हम मौजूद है मोतीपुर प्रखंड अंतर्गत कोरीगांव पंचायत के वार्ड नंबर 10 ग्राम सिसवा में। तो यहाँ लगभग 5 साल से यहाँ जल जमाव का समस्या था और यहाँ अल्पसंख्यक समाज के कुछ यहाँ पर 10-20 घर है जिनको आने जाने में बहुत ही तकलीफ होती थी और बाइक ले जाने आने में बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होती थी। तो यहाँ के पूर्व क्षेत्र संख्या 4 के पूर्व जिला पार्षद गंगा प्रसाद सिंह एवं भावी जिला परिषद उम्मीदवार प्रतिभा प्रिया के द्वारा यहाँ पर सराहनीय कार्य किया गया और यहाँ के लोगों को समस्या को दूर किया गया। तो यहाँ की ग्रामीण जो है वार्ड नंबर 10 की, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे से इन्होंने क्या उनको शुक्रिया अदा कैसे करना बतलाया जाए। कितने साल से यहाँ पर दिक्कतें थी? 5 साल से दिक्कत है यहाँ पर, 5 साल से और आगे से दिक्कत है। उसके बाद में मतलब गंगा बाबू से हम लोग शिकायत किए हैं तो मतलब यहाँ पर ईंटा गिरवाए हैं, सहयोग किए हैं। तो क्या गंगा बाबू के लिए उनकी जो पतोही है प्रतिभा प्रिया, उनके लिए क्या आप लोग का कहना है? सहयोग है, पूरा सहयोग है, दिल से पूरा सहयोग है। तो आप देख सकते हैं यहाँ की जो परेशानी को दूर किए हैं भावी प्रत्याशी जिला परिषद उम्मीदवार प्रतिभा प्रिया, उनके द्वारा बहुत ही काम अच्छा किया गया था। लोगों को यहाँ के ग्रामीणों का कहना है, मैं दिल से उनका सपोर्ट करता हूँ। और यहाँ पर सिर्फ 5 साल से मुखिया और वार्ड द्वारा सिर्फ यहाँ पर कागजों में वादा करके रह जाते हैं, जब चुनाव आती है तो वादा को भूल जाते हैं। तो मैं कितने साल से यहाँ जल जमाव की समस्या थी? लगभग 4-5 साल से। 4-5 साल से। तो आए दिन जो यहाँ समस्या जो होती थी, इससे किसने निजात दिलाया आपको? ये गंगा बाबू ने। गंगा बाबू का। तो क्या कहना है, 2 शब्द उनके बारे में बतलाया जाए। जल जमाव के कारण बहुत सी राही को माने कि बहुत परेशानी होती थी और कोई साइड में हो जाने के कारण, बाँक में फंस जाने के कारण उनका चप्पल जूता उसी में फंस जाता था, जिसके कारण बहुत समस्या होता था। सामान किसी का गिर जाता था, इसी बाँक में दब जाता था, बहुत का नुकसान होता था। कौन सा चौक हुआ ये? श्रीवास्तव चौक। पंचायत कौन सी हुई? मोहम्मद। वार्ड नंबर कितना है ये पड़ेगा? 8 नंबर वार्ड। भैया 8 नंबर है तो जमाव की समस्या थी? तकरीबन 5 साल से। 5 साल से समस्या है। कौन सा वार्ड है ये? वार्ड नंबर 13 है। पंचायत कौन सी हुई? यहाँ पर महामादा। तो किनके द्वारा ये समाधान कराया गया? गंगा बाबू के।
गंगा बाबू की तरफ से। तो उनकी जो पतोही है प्रतिभा प्रियम, जो भावी जिला परिषद उम्मीदवार क्षेत्र संख्या 4 से आ रही है, तो उनके क्या कहना है, 2 शब्द बतलाया जाए। बिल्कुल उनको वोट दिया जाएगा, उनको जिताया जाएगा। कौन सी पंचायत है, वार्ड नंबर क्या है, 14। कितने दिन से ये समस्या थी? 5 साल से है। तो किनके द्वारा कराया गया? एक गंगा बाबू की तरफ से। तो क्या कहना है उन लोग को? उन लोगों का कहना है ये हम लोग का रोड का भलाई करे, हम लोग तो उनका क्या है, यानी आप लोग क्या उनको दिल से मदद कर रहे हैं? दिल से एकदम दिल जान से है। चाची से पूछ रहा हूँ। ठीक, आप लोग बतला जाए कितने साल से यहाँ समस्या था? ये पानी कितना साल से लग रहा था यहाँ पर जल? अच्छा, तो अब तो काम हो गया है। तो यहाँ के जो जिला परिषद उम्मीदवार है प्रतिभा प्रिया, जो गंगा प्रसाद सिंह के पूर्व जिला परिषद पतोहू है, तो उन लोगों से क्या आपको 2 शब्द बतलाया जाए उनके बारे में?